दोस्तों ये आदमी एक बंदूक जैसे दिखने वाली लकड़ी को लेकर यहाँ बैठा होता है। तभी वहाँ पर दो लड़के आते हैं और बोलते हैं कि दम है तो असली बंदूक बनाकर दिखा, और उसे असली बंदूक दिखाकर उसे डराने लगते हैं। तभी वह आदमी उनको चैलेंज करता है कि वह एक बहुत ही खतरनाक बंदूक बनाएगा, और फिर वह बंदूक बनाने के लिए चला जाता है। और सबसे पहले वह एक बम्बू को अलग अलग हिस्सों में उसे काट लेता है। उसके बाद एक लकड़ी पर उसे राउंड करके उसमें होल कर देता है। दोस्तों ये आदमी बाद में बहुत ही खतरनाक बंदूक बना देता है। इसके मेहनत पर 1 लाख तो बनता है, और फिर लास्ट में यह सारे पार्ट को एक हिस्से में फिट कर देता है। और अब इसकी बहुत ही खतरनाक मशीन गन बनकर तैयार हो गई है, और फिर इस गन को उसके सामने ले जाकर उन लोगों को डरा देता है। वैसे दोस्तों आपका नाम क्या है, मुझे कमेंट में बताओ।